अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए लेके आते हैं हेल्थ से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ। साथियों, 70% बीमारी का इलाज आप हमारे वीडियो देखकर कर सकेंगे, वो भी अपने घर पर। साथियों, बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो देखकर उनको लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे वो भी इसका लाभ ले सकें। तो जल्दी कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नीचे जो बटन दिखाई दे रहा है आपको रेड सब्सक्राइब वाला, उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। आपका सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका क्रेजी हेल्प यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि सर्दी जुकाम व कफ होने पर क्या उपाय किए जाने चाहिए। सर्दी जुकाम व कफ आए दिन की समस्या है। अगर आप थोड़ी सी सावधानी रखें तो कुछ घरेलू उपचार से ही इनसे आप बच सकते हो, मगर लापरवाही होने पर ये रोग बढ़ते जाते हैं और समय ज़्यादा होने पर ये रोग शरीर में अपनी पकड़ बनाकर बड़ा रूप ले लेते हैं और फिर काफ़ी समस्या पैदा करते हैं। और बाद में काफ़ी दवाएं लेने पर भी ये रोग जल्दी ठीक नहीं होते हैं और हमें परेशानी से जूझना पड़ता है। तो आपको इन परेशानियों से बचने के लिए और अपने धन को बर्बाद होने से बचाने के लिए सही समय पर सही उपचार लेना जरूरी होता है। बहुत सारे घरेलू उपचार हैं जिनका यूज करके आप सर्दी जुकाम व कफ से निजात पा सकते हो। तो वो क्या है घरेलू उपचार, आइए और अपना इलाज करके अपने शरीर व धन दोनों को बर्बाद होने से बचाइए। सबसे पहले जो है वो ये जान लेते हैं कि रीजन क्या है इसके। तो रीजन वायरस हो सकता है, इसमें कई प्रकार के वायरस हैं जो होते हैं, उनसे आपको सर्दी जुकाम हो सकता है। पर्सन टू पर्सन भी आपको सर्दी जुकाम हो सकता है, जैसे किसी पर्सन को है और आप उसके संपर्क में आते हैं तो आपको भी जुकाम हो जाता है। तो फर्स्ट जो मैं रेमेडी आपको बता रहा हूँ वो है पिसी हुई दालचीनी 1 ग्राम लीजिए, उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर खाने से सर्दी जुकाम में आपको आराम मिलेगा। नाक बह रही है तो काली मिर्च, अदरक, तुलसी को शहद में मिलाकर दिन में 3 बार लें, नाक बहना रुक जाएगा। गले में यदि खराश है, सूखा है या सूखा कफ है तो अदरक के पेस्ट में गुड़ और घी मिलाकर खाएं, आपको बहुत आराम मिलेगा। नहाते समय शरीर पर नमक रगड़ने से भी जुकाम या नाक बहना बंद हो जाता है। तुलसी के साथ शहद हर 2 घंटे में खाइए, इससे आपको कफ से जल्दी छुटकारा मिलेगा। सर्दी जुकाम व कफ होने पर ठंडे पानी का इस्तेमाल न करें और थोड़ा गुनगुना पानी करके ही पिएं, इससे आपको जुकाम में राहत मिलेगी। 3 या 4 दिन तक ज़्यादा चिकनाई ना खाएं, क्योंकि चिकनाई खाते रहने से दवाओं का असर जल्दी दिखाई नहीं देता है। तो कुछ परहेज करके भी आपको इसमें राहत मिल सकती है दोस्तों। दूसरा जो मैं आपको बताऊं तो गर्म चने को सूंघने से भी सर्दी जुकाम सही हो जाता है। नेक्स्ट जो है तुलसी और अदरक की चाय पीने से लाभ होता है, तो आप तुलसी और अदरक की चाय पीजिए। गरम दूध में छुहारा उबालकर उसमें थोड़ी सी इलायची और केसर मिलाकर सेवन करने से जुकाम खत्म हो जाता है। 1 चम्मच गर्म देसी घी में काली मिर्च का चूरन मिलाकर रोटी के साथ सेवन करने से जुकाम खत्म हो जाता है। गुड़ में थोड़ा सा काली मिर्च मिलाइए और उसे चाय की तरह उबालकर पिएं, इससे आपका जुकाम जल्दी सही होगा। सरसों के तेल को गुनगुना करें और पैर के तलवे और नाक के चारों ओर लगाने से भी जुकाम में राहत मिलती है। दूसरा जो है 1.5 चम्मच सौंफ हाँक लें, उसके बाद थोड़ा पानी पिएं, इसके तुरंत बाद गर्म दूध पिएं, इससे आपको सर्दी जुकाम में राहत मिलेगी। तो दोस्तों, हमारे बताए गए उपचार को अपनाकर आप सर्दी जुकाम व कफ से अपना बचाव कर सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे रिलेटेड वीडियो देखकर जानकारी प्राप्त कीजिए। अपनी समस्या हमें लिखें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में। इसके अलावा आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस महत्वपूर्ण जानकारी का लाभ उठा सकें। हमारे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। इसी आशा के साथ आपसे मिलेंगे दोबारा, तब तक के लिए नमस्कार।